वेलकम बैक टू माय चैनल वीवी। मैं बहुत दिनों से वीडियो नहीं बनाया, पर आज मुझे लगता है ये वीडियो बनाने का बिल्कुल सही समय है, क्योंकि जो ये इतना अच्छा मौसम हो तो रहा है, पर इससे हमें खांसी जुकाम भी बहुत ज़्यादा हो रहा है। इसलिए मैं सोचा मैं एक EFT का वीडियो बनाऊं, जिससे आप लोगों की खांसी जुकाम बस चुटकियों में ठीक हो जाए। तो हम स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो हम आज EFT से अपनी खांसी जुकाम ठीक करेंगे, टैपिंग कर कर। जैसे मैंने एंगर का और फियर का बताया है, वैसे ही करना है। इसमें मेजर करने की कुछ ज़रूरत नहीं है आपको, बस आपको EFT में टैपिंग करना है। वैसे ही जहाँ पे सेम जगह पे, मैं आपको पहले जगह बता देती हूँ, फिर हम टैप करना शुरू करते हैं। पहले हमारी ये जगह है, यहाँ पे जो ये जगह है, यहाँ पे ऐसे ऐसे करके टैप करना है। उसके बाद जहाँ पे हमारी आईब्रोज स्टार्ट होती है, वहाँ पे हमें ऐसे करके टैप करना है इस जगह पे। उसके जहाँ पे आईब्रोज खत्म होती है इस जगह पे। उसके बाद आँखों के नीचे हमें, नोज के नीचे, उसके बाद यहाँ पे, फिर यहाँ लिप्स के नीचे, फिर यहाँ कॉलर बोन पे यहाँ पे, उसके बाद यहाँ पे, उसके बाद यहाँ सर के ऊपर करना है। और फिर 3 बार सांस लेनी है गहरी, ऐसे करके 3 बार पर। तो हम स्टार्ट करते हैं। हालांकि मुझे बहुत खांसी जुकाम है, मैं पढ़ नहीं पाती, मैं सो नहीं पाती, मेरी दोनों नाक बंद रहती हैं, मुझे इतना गुस्सा आता है, पर फिर भी मैं अपने आप को बहुत प्यार और स्वीकार करती हूँ। हालांकि मेरी दोनों नाक बंद है और मैं सो नहीं पाती, मुझे इतना खांसी जुकाम है, पर फिर भी मैं अपने आप को प्यार और स्वीकार करती हूँ। ऐसे यहाँ पे 3 बार ऐसे करके टैप करते करते बोलना है हमें। हालांकि मुझे बहुत खांसी जुकाम है और मेरी नाक हमेशा बंद रहती है, मैं नहीं पढ़ पाती हूँ, नहीं सो पाती हूँ, पर फिर भी मैं अपने आप को बहुत प्यार और स्वीकार करती हूँ। फिर हम अपने यहाँ पे आइस के यहाँ पे आएंगे और इसके बाद आप सेंटेंस कुछ भी रह सकते हो। जैसे मैं बहुत ही ज़्यादा कॉफ एंड कोल्ड है, मैं बिल्कुल नहीं सो पाती हूँ रात को, ऐसे करके। मैं बहुत ही ज़्यादा कॉफ एंड कोल्ड है, मैं बहुत ही ज़्यादा कॉफ एंड कोल्ड है, मैं बिल्कुल भी नहीं सो पाती हूँ रात को, मैं बिल्कुल भी नहीं सो पाती हूँ, मेरी नाक हमेशा ब्लॉक्ड रहती है, मैं बिल्कुल अच्छा सपने नहीं आ पाते अब। हालांकि मुझे कोल्ड एंड कॉफ है, पर फिर भी मैं अपने आप को बहुत प्यार और स्वीकार करती हूँ। अब हम 3 बार सांस लेंगे, ऐसे गहरी सांस। तो हमें जो EFT हम कर रहे हैं कोल्ड एंड कॉफ़ी, हमें ये 5 to 7 मिनट्स करना है। और हाँ, एक और बात, जैसे कोल्ड तब होता है जैसे हम कंफ्यूज हो जाते हैं, तब हमें कोल्ड होता है। और जैसे खांसी तब आती है जैसे हम किसी की बातों को, दोस्तों की बातों को, किसी की बातों को सप्रेस कर लेते हैं अपने अंदर, तो हमें खांसी आती है। जैसे मॉम की बात पे गुस्सा आ गया, फ्रेंड्स की बात पे गुस्सा आ गया, टीचर की बात पे गुस्सा आ गया, तो हमें खांसी आती है, अगर हम उस गुस्से को अंदर दबा के रख देते हैं अपने मन में। तो अगर आपको गाइस मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए। फिर अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।